हेलो दोस्तों, राधे राधे। तो आज हम मिलते हैं डुग्गू से। देखो ये हमें डांट रहा है। देखो डुग्गू, इधर देखो, हमें डांटना ना। अरे देखो डांट रहा है। कैसे डांटते हो तुम? अब वो खेलने लगा। नैना, ये देवन के बैग रख दो, पढ़ रहा था ऐसे रख दे। अब ये देखो देखो, पढ़ना चाह रहा है देवन के बैग से। नैना, बाबू को लेकर यहाँ आओ। देखो दोनों लोग कितने खुश हैं, आ रहे हैं। पापा को आवाज लगा रहे हो? पापा अपने आप को बताता है। और नैना कहाँ है? नैना, अरे नैना, पापा। और मन्ना मन्ना कहाँ है? भोला कहाँ है? भोला कहाँ है? देखो बता रहा है, बा बा कहता है, वो नहीं बा। हाँ, हाथ मिलाओ। इसके दांत हैं। अरे काट लेगा भी तुम्हें। अरे अरे अरे, कैसे खेल रहा है उसके साथ। माँ, उसकी माँ है। माँ को बता रहा। अरे मारो ना उसे। ये देख लेता है इसकी माँ कुछ कहेगी तो नहीं। गोरी देखो, देख भी नहीं रही इन लोग की तरफ। उसकी नाक में चिड़िया देखो कैसे उड़ते हुए जा रहे हैं। डुग्गू उसकी नाक डाल रहा है। ये चिड़िया क्या ढूंढ रही है? कीड़ा ढूंढ रही है लग रहा है। दांत दिखा दो पहले। क्या दांत दिखा दो? निशा को दांत दिखाओ। दांत दिखाओ ऊपर, वो देखो दांत दिखा दो। दांत दिखा रहा। ये पेड़ इतना हरा हरा था, इतना अच्छा लग रहा था, पर मजबूरी में हटाना पड़ गया यहाँ से। अब पत्ते तो सब गिर गए हैं इसके, अब चल जाए तो सही। यहाँ पे लगा था, पर यहाँ पे जब दीवार बनाई तो उसको हटाकर वहाँ लगाया। अरे ये देखो, छोटी सी चिड़िया आई है डुग्गू के साथ खेलने। अरे अरे अरे, देखो कहाँ कितने ऊंचे झंडे पे बैठ गई जाकर चिड़िया। इसमें क्या खाना खाओगे? कहाँ जा रही है इसको लेके? क्या बात बता रही है? इसको क्या हम लोग खाएंगे? गोरी को देने जा रहे हैं। गोरी और भोला। ये देखो कैसे खेल रहा है। अब गोरी और भोला तो पत्ती खाने लगे। देवन आ गया। देवन नहीं सुनेगा, जा रहा। देवन यहाँ आओ। अरे कहाँ फेंक दिया डंडी को। देखो डुग्गू आवाज लगा रहे देवन को। कहाँ थे तुम? चलो अब घर पे। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे, क्योंकि हम भी ठीक हैं। और आज रात में ना हम लोग सो रहे थे तो आवाज़ आ रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे कोई कह रहा है छोड़ छोड़।
तो हमने सोचा कौन सी चीज़ है जो ऐसे कह रही है छोड़ छोड़। तो फिर बाद में हम लोग उठे, फिर इधर उधर देखा तो समझ में नहीं आ रहा था कौन सी चीज़ है जो, जब हम लोग उठे मतलब तब बंद हो गया। फिर बाद में जब आवाज़ आई फिर से तो हम लोगों ने देखा गेट की तरफ, तो वहाँ पे मेढक था। वो मेढक गेट के अंदर था और उसको पकड़ के रखा था सांप ने, उसका पैर पकड़ लिया था। तो पैर को खींच रहा था, इसीलिए वो बहुत तेज़ी से चिल्ला रहा था, छोड़ छोड़ कर रहा था। तो फिर हम लोगों ने बहुत कोशिश की, तब जाके उसको छुड़ा दिया। और अभी दिखाते हैं, यहाँ पे अभी देखना मेढक है। देखो कितना परेशान हो गया है, सोच रहा होगा पता नहीं बचेंगे या नहीं। उसको बहुत ही डर लग रहा होगा इस समय, फिर भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं देखो छुड़ाने की। देखो तो कैसे पकड़े है, उसका पैर एक है जो उधर का वो वाला पकड़े है और सांप बाहर है, खींच रहा है अपनी तरफ बाहर को। बेचारा मेढक देखो। थोड़ी सी जगह है उसमें से खींच रहा है। देखो मेढक को तो हम लोगों ने छुड़ा दिया सांप से। अब इसके थोड़ा सा घाव हो गया है पर वो छूट तो गया।